जी अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, यस्टरडे वी डिस्कस दैट वी हैव वालेकुम सलाम द डीसी मोटर एंड द एसी वन, सो वी एक्चुअली डिड द टॉपिक ऑफ मोटर, सो व्हाट डू यू एक्सपेक्ट, व्हाट इज इट, इज इट अ डीसी और एसी? इट्स अ डीसी मोटर सर, डीसी मोटर सर। ऑलराइट, and for AC we need to have split, instead of split we need to have slip rings and AC's current supply. Yes, now yesterday we discussed induced current. Who will tell me what is induced current? Sir, induced current is when magnetic field lines hit a conducting wire or a solenoid, and then the current is produced because the free electrons present in that conducting wire, they are forced to move in the direction of the magnetic field line, and the change in the flux or the direction of those field lines produces the current. Let's suppose we have a magnetic field and a conductor is moved up and down in it. This is the south pole, this is the north pole, right? So magnetic lines from the north, they are moving towards the south pole, and between them I have just placed a, let's suppose, a wire or a metal bar. Now what if I just move it up and down? Is it going to cut the magnetic lines of force? Yes, sir. जी, conductor है. So it is going to produce current in it. Why? Because we have permanent magnetic field. We have force which is moving it up or down. So magnetic field and force, and these are going to produce current in it. Beta light hai to jalao yaar, theek hai beta ji. So ye kal humne discuss kiya tha, induced current ki jab magnetic field ho, force ho, तो फिर करंट प्रोड्यूस होएगा. ऑलराइट, अब इसमें जो अमाउंट ऑफ करंट है, ये करंट प्रोड्यूस हो गया जी. अब करंट की डायरेक्शन किस तरफ है? कैन वी डिटरमिन दैट डायरेक्शन? यस सर, वी कैन, इफ वी हैव the direction of the force, and we know direction of the force lines is upward. Let's suppose we also know that, let's suppose this wall, this side is the south pole of the magnet, this side is the north pole, so magnetic lines force ki ye direction hoegi. Remember we have read kon kon se rules, Fleming राइट हैंड रूल पढ़ा था और लेफ्ट हैंड रूल, वो क्या था? फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल, नहीं नहीं मुझे रूल बताओ यार, निकाल सकने वाली बात नहीं किया करो. जब पढ़ लिया तो फॉर्मल स्टेटमेंट बताओ बेटा, बोलने तो दो. तुम लोग तो ऐसे एक दूसरे को करते हो, मछली बाजार है. कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज राइट हैंड रूल? यस सर, मे आई प्लीज? सर, द राइट हैंड रूल स्टेट्स दैट टू डिटरमिन द डायरेक्शन एंड ऑफ द मैग्नेटिक फोर्स ऑन अ मूविंग चार्ज, पॉइंट योर राइट थंब टू द डायरेक्शन ऑफ द velocity or index finger to the direction of the magnet field, and your middle finger will point in the direction of the line resulting magnetic force.
शाहिर ओके गुड और कोई बच्चा फ्लेमिंग राइट हैंड रूम स्ट्रेट कंडक्टर और सोलेनॉइड में यूज होता था याद है कुछ क्या था वो कौन जा रहा है बंदा जा रहा है किसी डायरेक्शन में या साइकिल वाला या दूध वाला जा रहा है जी ऑनलाइन पीपल मरियम साथ व्हाट इज फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल सर उसके मुताबिक एक अगर हमें पता हो कि व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ द करंट इन ए वायर तो हमें पता लग सकता है उसके जो फील्ड लाइंस होती हैं उनके डायरेक्शन के वो क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज ये रूल है व्हाट आर यू टेलिंग मी इज इट द राइट हैंड रूल हमें पता लग सकता है हमें वो इधर जा रहा होगा तो ये डायरेक्शन और रूल इज अ फॉर्मल स्टेटमेंट टेल मी दैट All right, if I have this straight conductor, how I'm going to apply Fleming's right hand rule on it? Amna. Beta, ye basta basta utha ke academy aa jana ya mobile ke samne baith jana laptop ke samne usse baat to nahi banegi jab tak aap log bataoge nahi ki kya padha hai aur kitna padha hai aur kaisa padha hai. Tell me right hand rule kya tha? चल भाई राम हाँ जी मैं ए ला लेनी हूं इस तरह से पकड़े तो ये रूल है व्हाट इज द स्टेटमेंट याददाश्त ठीक करने के लिए सारे प्रॉब्लम्स को रिमूव करने के लिए एक ही चीज है पाकिस्तानी पेरेंट्स के पास और टीचर्स के पास भी हाँ जी किसी के घर में वो 9 नंबर की है और किसी के घर में 10 नंबर की है ऑल राइट हादिया फरहीन नेहा अली जहाजेब बताइए जी व्हाट इज राइट हैंड रूल चुप नहीं जाते बेटा नजर आ रहे हैं मुझे जी फरहीन कैन यू स्पीक लाउडली सर राइट हैंड ग्रिप रूल जो है इट शोज के जब आपकी जो थंब है दैट इंडिकेट्स द करंट द डायरेक्शन ऑफ करंट एंड द कर्लिंग ऑफ योर फिंगर्स शो द मैग्नेटिक फील्ड लाइन और द वे दे आर मूविंग एक्सेलेंट गुड जी नेहा योर टर्न आप नेहा राइट हैंड फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल Fleming's right-hand rule is denoted by the curling of the fingers, which shows the direction of the current, and the thumb curling points of the fingers shows the direction of the current. Are you sure? For a straight conductor. Can I tell? Oh, no, it's the... This is the straight conductor now? No, that was in a solenoid. Achha, all right, for a solenoid. Okay, please go ahead. For a solenoid, yes? And the thumb shows the polarity for the magnetic field which pole the north pole shabash good ko masla hai bhai isme do bachiyon ne khat khat karke bata diye right main batau Fleming's right hand rule for straight conductor kya tha aur for solenoid kya tha tum log kabhi copyan khol rahe ho kabhi ek dusre se pooch rahe ho beta is tarah se padhai nahi hoti hai कब अपीयर होना है अगले साल दो साल के बाद अपीयर होना है ना इसलिए तुम लोगों के तमाशे नहीं खत्म हो रहे तो जो भी है आमना समझ में आ रहा है क्या होता है राइट हैंड रूल फॉर अ स्ट्रेट कंडक्टर यस शाबाश गुड शाबाश ठीक है गुड बिल्कुल ठीक कहा तुमने व्हेन वी होल्ड द कंडक्टर इन द राइट हैंड देन द डायरेक्शन ऑफ द करंट इज इंडिकेटेड बाय द थंब
and the curling of the fingers indicates the magnetic field. Now, my next question is, boys, especially with you, what type of magnetic field is produced around a straight conductor? स्ट्रेट कंडक्टर के गिर्द कैसा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है? स्फेरिकल. ओके, तुम्हारा भी यही ख्याल है, स्फेरिकल. और क्या होता है? तुम पहले स्फेरिकल स्फेरिकल कर रहे हो, अब नहीं नहीं कर रहे हो, कौन सा होता है? थिंक एंड देन शेयर. कॉन्सेंट्रिक. कॉन्सेंट्रिक तुम लोगों का स्फेरिकल को सेंट्रिक. और कैसा होता है? राउंड. उसे बताओ. सर्कुलर. हाँ, सर्कुलर. सर्कुलर. राइट, बिल्कुल ठीक है. ये सारे सही आंसर्स हैं. सर्कुलर होता है गोल वाला, स्फेरिकल होता है 3D में देखे तो वो सफेद की तरह ही लगेगा, और कॉन्सेंट्रिक होता है हर सर्कल का सेंटर वायर ही होती है. इसीलिए जब हम डॉट और क्रॉस से कंडक्टर को शो करते थे तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनाते थे हम? इधर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, ऐसे ही है ना? यस. Yes. राइट. ये सही बनाया मैंने या गलत बनाया है? स्ट्रेट कंडक्टर डॉट. गलत है सर. थैंक यू वेरी मच. क्या चीज अब ठीक हो गया? यस सर. ओके, थैंक यू. तो ये था स्ट्रेट कंडक्टर, फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल. अब Fleming's right hand rule for solenoid जो नेहा ने हमें बताया क्या है वो? Boys, come on. शाबाश. Sir, we curl the finger on the solenoid and the fingers show the magnetic field and the thumb shows the direction of current. जब बंदा भांग पी लेता ना ऐसे ही हो जाता है. Sir, हम एंडपॉइंट करते हैं. हाँ, दोबारा से बताओ सोच के. सोलेनॉइड कैसे होता है? स्ट्रेट होता है या गोल होता है, स्प्रिंग की तरह? गोल. हाँ, वेरी गुड. बड़ा शोर हो रहा है, चलो बताओ फिर. और हम तुम ही बताओ फिर क्या होता है लेफ्ट हैंड राइट हैंड रूल फॉर सोलेनॉइड. हाँ, क्या सब कौन बताता है हमें? आई विश यू आर एबल टू सी अरहम. क्या क्लाउन बना हुआ है वो? हाँ बताओ जरा. वो यूं करके पकड़ रहा है और कह रहा है फोर्स जो होती है ना, फोर्स. हाँ, किसकी डायरेक्शन के लिए? फोर्स की डायरेक्शन. बेटा इसमें राइट हैंड सोलेनॉइड में फोर्स नहीं इन्वॉल्व है. मतलब एक दूसरे पे तुम लोग ऐसे हंस रहे हो जैसे सबको आता है. ऑल राइट, अब आ गया ना तुम लोगों को, अब खामोश होके बैठ जाओ, आवाज ना निकले किसी की. जी, ऑनलाइन बॉयज. सर जी मैं बताऊं. सर जो हमारी फिंगर्स होती हैं वो करंट की डायरेक्शन में जाएंगी, और फिर हम लोग जो ग्रिप करेंगे सोलेनॉइड को तो जो हम लोगों का थंब पॉइंट जिस तरफ करेगा वो नॉर्थ पोल होगा. सिंपल, शाबाश अली जाजेब, वेरी गुड. वी नीड टू होल्ड द सोलेनॉइड इन सच अ वे that the curling of fingers indicates the direction of current. Upar ki taraf hai current ya niche ki taraf hai? And the thumb will indicate the north pole of the magnet produced. Theek hai, direction of the north pole. Neha ne bhi bataya, Ali Jahanzeb ne bhi bataya. Chale ji, ab Harman, you tell me. Yes sir. Right rule for solenoid. क्या सर? मैं अभी आया हूँ क्लास में सर, मैं वेटिंग में था. अच्छा अच्छा अभी आप आए. ओके जी, चलें. तो बेटा फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल क्लियर हो गया?
क्या था सर आप रिपीट कर देंगे सर मैं अभी आया हूं स्ट्रेट कंडक्टर के लिए भी और सोलेनॉइड के लिए भी ठीक है ओके किसी को फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल याद है यस सर ओके इफ यू आर वेरी कॉन्फिडेंट देन से यस मुझे कहानी नहीं सुनानी मुझे रूल yes. सुनाना है आपने जी डेफिनेशन सर बताऊं एक सेकंड ये जो सर मैं बताऊं आज चार पांच बच्चे आए हुए ना तैयारी से बड़ा पढ़ के पहले मैं इनसे पूछ लूं ये देखो अभी किताबें कापियां खोल के ना नोट्स में से रटे लगा रहे हैं सुनाने ओके चले जी ऑनलाइन में से कोई भी एनीवन मैं बताता सर सुनो मैं बताता हूं शाहिद तुम रुक जाओ एक मिनट सर पॉइंट फर्स्ट फिंगर ऑफ लेफ्ट हैंड इन डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड एंड द सेकंड फिंगर इन डायरेक्शन ऑफ करंट देन सर एक्सटेंड देन एक्सटेंड थंब इन डायरेक्शन ऑफ फोर्स provided okay good effort Hamza all three are in right angle all right they all are at the right angle kahan se definition pad rahe ho sir pad nahi raha sir pad raha hota to aapko seedhi seedhi suna de good boy theek hai aur koi aur refine sir, karke bataye isko saad साथ आर यू देयर हमारी जो तीन फिंगर्स होती हैं थंब उसके बाद फोर फिंगर और मिडिल फिंगर इसको हम पॉइंट करके वो मोशन की डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड और करंट की डायरेक्शन निकाल सकते हैं बेटा मोशन की बात नहीं करनी है गलत हो जाएगा सारा फिनोमेना फोर्स की बात करनी है आई एम श्योर यू आर टॉकिंग अबाउट फोर्स मोशन का मतलब है फोर्स ऐसे ही है ना यस सर हाँ, अभी बेटा मोशन नहीं कहना गड़बड़ हो जाएगी बहुत बड़ी इसलिए कह रहा हूं ओके गुड आई एम श्योर बाकी सब बच्चों को भी आता है फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल ओके बेटा मैं तो आपको दोबारा से फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल बताने लगा हूं फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल क्या है आपने ये राइट हैंड रूल समझ लिया अच्छी तरह से गुड फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल भी आपको आता है वेरी गुड अगेन वी हैव फ्लेमिंग राइट हैंड रूल कुछ बच्चों ने मुझे डे वन पे कहा था सर ये फ्लेमिंग्स राइट हैंड ग्रिप रूल है यस आप इसके साथ ग्रिप का वर्ड यूज कर सकते हो बट अभी हम जो पढ़ने लगे हैं That is pure Fleming's right hand rule. अब ये Fleming's right hand rule है क्या नहीं जी ये नया पढ़ने लगे हैं आज हाँ जी ये वाला जो right hand rule है ना it shows it is actually between again three things which are at right angle to each other. One is force. मैग्नेटिक फील्ड एंड इंड्यूस्ड करंट कौन सा करंट इंड्यूस्ड करंट कब प्रोड्यूस होता है वेरी गुड एक लफ्ज नहीं मुझे समझ आया अब सुनो चुप करके जी पीपल फ्रॉम द इंटरनेट इंड्यूस्ड करंट सुनो हाउ इंड्यूस्ड करंट इज प्रोड्यूस्ड बैटरी के साथ जनरेटर के साथ या कोई और फिनोमेना है Different magnetic field lines cut a conducting wire or conductor. A magnetic flux is produced, right? Which is also called as induced current. Shabash.
वेरी गुड फरीन. ये जो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स हैं, इनकी कंसंट्रेशन को हम मैग्नेटिक फ्लक्स भी कहते हैं. यस, मैग्नेटिक फील्ड है ना, तो ये इसको हम मैग्नेटिक फ्लक्स भी कहेंगे, कंसंट्रेशन ऑफ मैग्नेटिक लाइंस को. वेन एवर मैग्नेटिक लाइंस आर कट बाय अ कंडक्टर, इंड्यूस्ड करंट इज प्रोड्यूस इन द कंडक्टर. अब एक मसला और भी है, याद रखना है.